क्या सच में दुर्लभ कश्यप के घर पे चलाया जा रहा है बुलडोजर? मैं आपको बता दूं, दुर्लभ कश्यप की मौत के बाद उसके घर वालों ने दुर्लभ कश्यप का एक मंदिर बनाया था, जिसे देखने के लिए रोज दुर्लभ कश्यप के दोस्त और दुर्लभ कश्यप के फैंस आते रहते हैं, जिसके वजह से आस पड़ोस के लोगों को भी दिक्कत का सामना करना पड़ता है कभी कभार। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये बात टोटली फेक है, क्योंकि दुर्लभ कश्यप के घर पर सरकार कोई भी एक्शन नहीं लेगी, क्योंकि दुर्लभ कश्यप इस दुनिया में नहीं रहा। और तो और दुर्लभ कश्यप ने कभी अपनी जिंदगी में ऐसे कोई काम नहीं करे जिससे सरकार दुर्लभ कश्यप के घर पर बुलडोजर चलाए। मैं बता दूं, भले ही दुर्लभ कश्यप एक क्रिमिनल और एक गुंडा था, लेकिन दुर्लभ कश्यप ने कभी भी मासूम को नहीं मारा।